मेरी ओर से आप लोगों को प्रणाम। सर्दी गर्मी खांसी हो रहा बोले तो क्या करिए, आप बुखार आ रहा तो क्या करिए, एक स्टोव पे एक पेन रखिए, उसके अंदर एक गिलास पानी डालकर उसके अंदर क्या करिए, 1 चम्मच जीरा डालिए, उसके अंदर जीरा, 1 इंच अदरक लेकर कद्दूकस करके अंदर डालिए, उसके अंदर 20 तुलसी पत्ता, उसको अच्छा उबालना है, उबल कर उसको छान कर एक गिलास में लीजिए, उसके अंदर 1 चम्मच या 1.5 चम्मच शहद मिलाकर पीने से सर्दी कफ खांसी कम होता। करके देखिए। प्रणाम।